अस्सलाम वालेकुम गाइस। तो आप देखते होंगे डिस्कवर विद मुसब। आज हम एक प्रोजेक्ट कर रहे हैं, उसका नाम है वोल्केनो एरप्शन। और हम अब मैं आपको उसके इंग्रेडिएंट्स बताने लगी हूँ। हमें के प्लास्टिक का वोल्केनो ये चाहिए। और अब इंग्रेडिएंट्स हमारे पास हाफ टेबल स्पून बेकिंग सोडा, 50 ml विनेगर, डाई क्राफ्ट्स और एक फनल है। अब स्टार्ट। तो आप ज़रूर इस चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें। अल्लाह हाफ़िज़।